और दोस्तों, माई सेल्फ डॉक्टर अशोक चौरसिया, MD पीडियाट्रिक्स यानी बाल एवं नवजात शिशु रोग विशेषज्ञ। आज हम बर्पिंग यानी बच्चे में, छोटे बच्चों में, स्पेशली नवजात शिशु में डकार कैसे दिलाएं, इस पे डिस्कस करेंगे। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और इसको हम बहुत ही सिंपल भाषा में समझाने की कोशिश करेंगे। तो पहला पॉइंट ये होता है कि डकार क्यों दिलाना जरूरी होता है। डकार क्यों दिलाना जरूरी होता है? होता क्या है, जब बच्चा दूध पीता है तो दूध पीने के साथ साथ उसमें कुछ एयर अंदर चली जाती है, पेट के अंदर एयर चली जाती है। वो एयर पेट में जाने के बाद क्या करेगा, वो एयर बाद में ऊपर आएगा। तो ऊपर जब पेट में से एयर ऊपर आता है तो अपने साथ कुछ दूध ले आता है, जिसके कारण बच्चा वोमिट कर देता है। कभी कभी दूध वो बाहर ना आके ऊपर एसोफेगस तक आके सीने के रास्ते में चला जाता है, और दूध सीने के रास्ते में चला जाएगा तो निमोनिया होने के चांसेस रहते हैं। और कभी कभी अगर आपने डकार नहीं दिलाया तो ये जो पेट में हवा है, ये हवा नीचे जाएगा और कोलन में जाके उसके बावल को डायलेट करेगा और पेन होगा। इसको बोलते हैं इवनिंग कोलिक। एक्चुअली ये इवनिंग के समय में होता है, शाम के समय में होता है, इसलिए इसको बोलते हैं इवनिंग कोलिक या कोलिक पेन। तो अगर आप बच्चे को अच्छे से डकार दिलाएंगे तो वोमिटिंग नहीं होगा, बच्चे को लंग्स में जो दूध जाके इन्फेक्शन हो रहा था वो इन्फेक्शन नहीं होगा, और बच्चे का जो दूध ऊपर आता है उसे कभी कभी बोलते हैं गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज, GERD, जिसके कारण बच्चे के जो खाने की नली होती है उसमें जलन होता, वो जलन नहीं होगा। तो इसलिए बर्पिंग के इतने फायदे हैं। अब बर्पिंग का ये है कैसे कराएं, कितनी बार कराएं। तो कराने के 3 तरीके होते हैं, वो तीनों तरीके हम 1 बाय 1 करके दिखाएंगे। बर्पिंग कब कराना चाहिए, तो इसके लिए सबसे जितनी बार बच्चे को दूध पिलाएं, जितनी बार बच्चे को दूध पिलाने के बाद बर्पिंग कराना जरूरी होता है। अब बहुत सारे मदर फादर का, पेरेंट का ये क्वेश्चन होता है कि सर क्या बच्चे को दूध पिलाने के बीच में बर्पिंग करा सकते हैं? तो आंसर है जी, बिल्कुल करा सकते हैं। अगर बच्चा बीच में बर्पिंग की ज़रूरत है, कैसे समझेंगे कि बच्चे को बर्पिंग की ज़रूरत है? अगर बच्चा दूध पीते पीते हिक्कप लेने लगा, हिचकी लेने लगा बीच में, इसका मतलब ये इंडिकेशन होता है कि बच्चे के पेट में एयर ज़्यादा हुआ और डकार दिलाने की यानी बर्पिंग कराने की ज़रूरत है। या बच्चा दूध पीते पीते हाथ पैर चलाने लगा, बच्चा एजिटेटेड होने लगा, बच्चा इरिटेबल होने लगा, इसका मतलब उसके पेट में एयर भर गई है और उसको दिक्कत हो रहा है, ये इंडिकेशन होता है बर्पिंग कराने का। इस कंडीशन में आप दूध पिलाना रोक के उसको बर्पिंग करा दीजिए, उसके बाद फिर से आप दूध पिलाना स्टार्ट कर दीजिए। ये दूध पिलाना चाहे आप कटोरी चम्मच से दूध पिला रहे हो, चाहे डायरेक्ट मदर के छाती से दूध पिला रहे हैं, दोनों ही कंडीशनों में लागू होता है। अब बर्पिंग की कुछ मदर फादर का, पेरेंट का ये क्वेश्चन होता है कि सर बच्चा अगर दूध पीते पीते सो गया तो क्या करें? अगर बच्चा दूध पीते पीते सो गया तब भी बर्पिंग कराना है। भले ही बच्चा दूध पीते पीते सो गया, उसके बाद बच्चे को बर्पिंग कराना है क्योंकि पेट की एयर निकल जाएगी। कुछ मदर फादर का क्वेश्चन ये होता है कि सर कभी कभी हम, जैसे बर्पिंग का ड्यूरेशन जो होता है वो दूध पीने के बाद कम से कम 5 से 10 मिनट तक कराना है। फ्रीक्वेंसी क्या है, 5 से 10 मिनट तक कराना है। अगर मान लीजिए 5 से 10 मिनट, यूजुअली क्या होता है 5 से 7 मिनट पे डकार ले लेता है। अगर बच्चा 10 मिनट तक डकार नहीं लेता है तो आप इस ड्यूरेशन को 20 मिनट तक बढ़ा सकते हैं, आप 20 मिनट तक कर सकते हैं। 20 मिनट के बाद भी डकार नहीं, तो होता क्या है, कभी कभी बच्चा दूध पीते पीते पीने के बीच में ही डकार ले चुके होते हैं, इसलिए बच्चे डकार नहीं लेते हैं। तो इसमें पेरेंट को घबराना नहीं है, क्योंकि वो पहले ही डकार ले चुका है दूध पीने के बीच में, इसलिए वो डकार नहीं ले रहा है। इसमें किसी तरह के घबराहट की ज़रूरत नहीं है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि क्या फार्मूला फीड कराने, अगर हम फार्मूला फीड करा रहे हैं कटोरी चम्मच से, तो उसके बीच में बच्चे को बर्पिंग करा सकते हैं? तो बिल्कुल जी, मैंने 2 इंडिकेशन बताया था। अगर बच्चा हाथ पैर चला रहा है
या बच्चा हिकअप ले रहा है, तो चाहे फार्मूला फीड करा रहे हो चाहे ब्रेस्ट फीड करा रहे हो, आप बर्पिंग करा सकते हैं। अब हम बर्पिंग के मेथड बताएंगे। तो बर्पिंग आप 3 तरीके से करा सकते हैं। सबसे जो कॉमन मेथड होता है उसको बोलते हैं ओवर द शोल्डर मेथड। दूसरा जो होता है बर्पिंग का, वो दोनों पैर के बीच में एक पैर पे रख के बर्पिंग कराते हैं, बोथ लेग मेथड उसे बोलते हैं, ओवर द लेग मेथड। तीसरा जो बच्चा होता है, बच्चे को प्रोन पोजीशन में करके और हेड इनको थोड़ा सा उठा के बर्पिंग कराते हैं, उसको बोलते हैं प्रोन पोजीशन मेथड, प्रोन पोजीशन मेथड। तो ओवर द हेड मेथड, बोथ लेग मेथड, बच्चे को बोथ लेग पे रखेंगे, और बर्पिंग का तीसरा मेथड प्रोन पोजीशन मेथड। तो हम 1 बाय 1 करके आपको दिखाएंगे। अब हम बर्पिंग का जो सबसे कॉमन, सबसे मोस्ट कॉमन, सबसे इफेक्टिव मेथड होता है उसको हम करेंगे। बच्चे को दूध पिलाने के बाद बच्चे को ऐसे लेंगे, ठीक है। बच्चे को लेने के बाद मैंने बताया था ओवर द शोल्डर मेथड। तो बच्चे को शोल्डर पे ऐसे रख लेंगे, बच्चे का जो चिन है वो हमारे शोल्डर पे सपोर्टेड होगा, बच्चे का जो चिन है वो शोल्डर पे सपोर्टेड होगा। जो चेस्ट, वो जो बच्चे का एब्डोमेन है वो बेली होगा, वो हमारे चेस्ट से सपोर्टेड होगा। और एक हैंड से देखिएगा हम कैसे इसको सपोर्ट कर रहे हैं। ये मैंने सपोर्ट कर लिया, चिन मेरे शोल्डर से सपोर्टेड है, बच्चे का एब्डोमेन मेरे पेट से सपोर्टेड है, और हमने एक हैंड से बच्चे को बैलेंस किया। बैलेंस करने के बाद अब क्या करेंगे, पैड, इसे बोलते हैं पैड, पैड प्रेस, पैड प्रेस, पैड प्रेस, पैड प्रेस, पैड प्रेस। इसी तरह ऐसे पैड प्रेस करेंगे, मतलब यही चीज़ थपकी देंगे धीरे से, फिर सहलाएंगे, थपकी देंगे, फिर सहलाएंगे, थपकी देंगे, फिर सहलाएंगे, थपकी देंगे, फिर ऐसा तब तक करना है जब तक बच्चा की डकार ना ले ले। यूजुअली 5 से 7 मिनट में डकार ले लेते हैं, और अगर नहीं ले रहा तो आपको 10 मिनट तक करना है, और इसके बाद में तो आप 20 मिनट तक एक्सटेंड कर सकते हैं। तरीका क्या है, पैड करेंगे, सहलाएंगे, फिर पैड करेंगे, सहलाएंगे, फिर पैड करेंगे, सहलाएंगे, फिर पैड करेंगे, सहलाएंगे। पोजीशन इंपॉर्टेंट है, ये अपराइट पोजीशन है। बच्चे का चिन जो है वो शोल्डर पे सपोर्ट होना चाहिए, जो बच्चे का एब्डोमेन है वो हमारे चेस्ट से सपोर्ट होना चाहिए। दूसरे हैंड से इसको मैंने सपोर्ट किया। ये सबसे कॉमन और इफेक्टिव मेथड होता है। दूसरा मेथड जो हम बताएंगे उसको बोलते हैं ओवर द लेग मेथड। आप यहाँ से ऐसे करके 2 फिंगर से इसे सपोर्ट कर दिए। अब ये भी बैठा पोजीशन में है, ठीक है। यहाँ सपोर्ट किए, पैड रब, पैड रब, पैड रब, पैड रब, पैड रब। इसे ओवर द लेग मेथड। मैंने अपने उस पे जिस पैर पे बैठाएंगे उसके अपोजिट हैंड से सपोर्ट देना, सपोर्ट आगे से देना है। अब क्या करेंगे, अगर पीछे सपोर्ट देंगे तो आप आगे से नहीं, बर्पिंग हमेशा बैक साइड से कराना होता है। बर्पिंग क्यों कराते हैं, ताकि जो अंदर की एयर है वो निकल जाए, वोमिटिंग ना हो और उसको इवनिंग कॉलिंग ना हो। पैड रब, पैड रब, ये तरीका हुआ। दूसरा तरीका है बर्पिंग का। तीसरा जो इम्पोर्टेंट तरीका है बर्पिंग का, जैसा कि मैंने बताया था, क्या करना है, बच्चे को आपको प्रोन पोजीशन में, ये है, बच्चे को इस तरह से प्रोन पोजीशन में कर दिए। अब इसमें ध्यान देना है, एक पैर इस तरह से कर लीजिए ताकि ये वाला एंड ऊपर रहे, ठीक है, और इसके बीच में एब्डोमेन रहे ताकि एब्डोमेन दबे ना। अगर आप ऐसे दोनों करेंगे तो पेट दब जाएगा, तो वोमिटिंग कर सकता है। तो इसको इस तरह किए तो करके, ठीक है। तीसरा तरीका, दोनों पैर के नीचे प्रोन कर दिए, पैड रब, पैड रब, पैड रब, पैड रब, थपकी देंगे और रब करेंगे। ऐसा आपको 5 से 10 मिनट करना। यूजुअली मैक्सिमम बच्चों में देखा गया मोर देन 90% 5 से 7 मिनट पे डकार ले लेते हैं। आई थिंक दिस वीडियो बहुत सारे पेरेंट को, बहुत सारे डॉक्टर को हेल्प करेगा, और वो बर्पिंग के प्रॉपर तरीके को समझ पाए होंगे सिंपल भाषा में। अगर आपको वीडियो समझ में आया हो अच्छे से तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा चैनल है डॉक्टर पीडिया
@AKC। और इस पे बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियो, बच्चे के पालन पोषण से रिलेटेड कुछ अंधविश्वास होते हैं, मिथ होते हैं। अगला वीडियो उस पे मिथ पे होगा, जैसे कि बच्चे 6 महीने से कम के बच्चे को पानी पिलाना चाहिए कि नहीं पिलाना चाहिए, 6 महीने से कम के बच्चे को धूप दिखाना चाहिए कि नहीं दिखाना चाहिए, बच्चे को काजल लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, बच्चे के नाक और कान में तेल या कुछ लोग मदर मिल्क डालते हैं, ऐसा करना चाहिए कि नहीं, और नहीं करना चाहिए तो क्यों नहीं करना चाहिए, इस सब पर वीडियो आने वाले बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियो हैं। तो चैनल को आप मैक्सिमम लोगों तक शेयर करिए। थैंक यू, धन्यवाद।